ये है मोबीस्टार CQ स्मार्टफोन। ये एक ट्रिम डाउन वर्जन है, मतलब कि स्नैपड्रैगन 425 क्वाड को पावर्ड है। इस वीडियो में मैं इसकी अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ और आपको इस हैंडसेट के खास फीचर्स के बारे में बताऊंगा और साथ में इस हैंडसेट का भी मैं गिव अवे कर रहा हूँ, तो देखते रहिए। नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ गोगी और ये है मोबीस्टार कंपनी का एक और प्रोडक्ट। ये एक ट्रिम डाउन वर्जन है। ये है इसका बॉक्स पैक, CQ मॉडल नंबर है। ये भी सेल्फी स्टार है और जो स्पेसिफिकेशंस है बॉक्स पर मेंशन किया हुआ है। 13 मेगापिक्सल के सिंगल सेल्फी कैमरा के साथ में आता है। स्क्रीन जो है 5.0 इंचेस का है। HD रेजोल्यूशन के साथ में आता है। स्नैपड्रैगन 425 क्वाड को पावर्ड है। 2 GB रैम है। 16 GB इंटरनल स्टोरेज स्पेस है और जो सार वैल्यूज़ है वो बॉक्स पर मेंशन किया हुआ है। इस हैंडसेट पर 3020 mAh की नॉन रिमूवेबल बैटरी है। चलिए इसकी अनबॉक्सिंग शुरू करते हैं और देखते हैं कि बॉक्स के अंदर हमें क्या क्या मिलता है। तो बॉक्स के अंदर आपको मिलेगा ये मोबीस्टार का CQ स्मार्टफोन। इसके ऊपर ये फिल्म लगा हुआ था, इसे मैंने पहले से ही निकाल दिया है। बॉक्स के अंदर आपको ये यूज़र मैनुअल भी मिलता है। इस प्रोडक्ट के बारे में आपको इस यूज़र मैनुअल में सारी जानकारी मिल जाएगी और इसके अलावा आपको 3 और चीज़ें मिलती हैं बॉक्स के अंदर। डेटा केबल, सिम ट्रे इजेक्टर पिन और ट्रैवल चार्जर। ये है डेटा केबल। ये USB टू माइक्रो USB डेटा केबल है, मतलब कि ये जो हैंडसेट है ये माइक्रो USB पोर्ट का उपयोग कर रहा है। ये है ट्रैवल चार्जर और इसकी रेटिंग है 5 वोल्ट्स 1.5 एम्पियर्स। तो बस ये सारी चीज़ें हैं जो आपको इस बॉक्स पैक के अंदर मिलेगी। तो ये है मोबीस्टार कंपनी का CQ हैंडसेट। इसकी बॉडी प्लास्टिक की बनी हुई है लेकिन मेटालिक फिनिशिंग के साथ में आता है। कर्वी डिज़ाइन है और जो बिल्ड और फिनिशिंग है काफ़ी बढ़िया है। पीछे साइड पर सिंगल कैमरा है और मोबीस्टार का लोगो भी है। ये है सिंगल कैमरा, LED फ्लैश के साथ में आता है और जो स्पीकर वेंट है वो भी पीछे की तरफ है। आगे से ये इस प्रकार का दिखता है। डेडिकेटेड नेविगेशन बटन्स है। जो स्क्रीन है वो 5 इंचेस का है। 720p रेजोल्यूशन के साथ में आता है। ये नॉर्मल स्क्रीन है। वैसे आजकल 18:9 एस्पेक्ट रेशियो का ज़माना है। जो डिज़ाइन है और जो स्क्रीन है ये कुछ पुराना हो गया है। स्क्रीन की क्वालिटी अच्छी है। चलिए अब मैं आपको बटन्स के बारे में बता देता हूँ। पावर बटन और वॉल्यूम रॉकर राइट हैंड साइड पर है। ऊपर आपको 3.5 mm ऑडियो जैक मिलता है। लेफ्ट हैंड साइड पर सिम ट्रे है और नीचे की तरफ आपको माइक्रो USB पोर्ट मिलता है और साथ में माइक्रोफोन है। जो स्पीकर वेंट है वो पीछे की तरफ है। इस हैंडसेट में 3 स्लॉट्स है, मतलब कि आप 2 नैनो सिम और 1 माइक्रो SD कार्ड का एक साथ उपयोग कर सकते हैं। ये जो स्क्रीन है इस पर 2.7D कर्व्ड ग्लास है, मतलब कि ज़्यादा कर्व्ड है। CQ हैंडसेट में आपको 3020 mAh की नॉन रिमूवेबल बैटरी मिलती है। जब मैंने ये वीडियो बनाया था तो मुझे प्राइस का बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं था, लेकिन जब आप ये वीडियो देख रहे होंगे तो आपको प्राइस का पता चल गया होगा। इसका प्राइस क्या है वो मैंने टाइटल में मेंशन किया हुआ है। इस हैंडसेट का पूरा रिव्यू मैं जल्द ही लेके आऊँगा। फिलहाल मैं आपको जो गिव अवे है उसके बारे में बता देता हूँ। जी हाँ दोस्तों, इस हैंडसेट का भी मैं गिव अवे कर रहा हूँ। गिव अवे में किस प्रकार से आप भाग ले सकते हैं उसका डिटेल्स मैंने वीडियो डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। 30 मई को मैं एक रैंडम विनर को चुनने वाला हूँ, तो गिव अवे में ज़रूर भाग लीजिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और जो बेल आइकन है उसे भी इनेबल कर दीजिए और देखते रहिए।